So my name is Vandana and today we will study about ventilator. हम पढ़ेंगे कि वेंटिलेटर क्या होता है, उसके कौन से मोड्स होते हैं और किस पेशेंट के हिसाब से हमें कौन सा मोड यूज़ करना चाहिए, प्लस क्या क्या चीज़ें उसमें रिक्वायर्ड होती हैं. सो हमारे पास जो वेंटिलेटर अवेलेबल है दैट इज़ स्कैनरे रेस्पायरो प्लस का. हम इसके बारे में इसके थ्रू आज देखेंगे. तो ये वेंटिलेटर में क्या होता है कि पीछे दोनों स्विचेस इसके बैकवर्ड साइड पे हैं ऑन करने के लिए. हम वो दोनों ऑन कर लेते हैं. ठीक है, हमने ये वेंटिलेटर ऑन कर लिया. अब ये स्टार्ट हो रहा है. ठीक है, मैं आपको ये बता दूं कि जब वेंटिलेटर पेशेंट के साथ कनेक्ट करते हैं तो जो फोरमोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है दैट इज़ कैलिब्रेशन. कैलिब्रेशन के बिना हम वेंटिलेटर पेशेंट को कनेक्ट नहीं करते हैं. हम देखते हैं कि फ्लो सेंसर अच्छे से वर्क कर रहा है, ऑक्सीजन अच्छे से काम कर रहा है, तो कैलिब्रेट सक्सेसफुल हो जाए तो हम वो पेशेंट के साथ कनेक्ट करते हैं. ठीक है, लगा रखी थी वो वाली सेटिंग इसमें आएगी, डिफॉल्ट सेटिंग जो नॉर्मली इसी में होती है, तो आप चेंज कर सकते हैं. हम प्रीवियस सेटिंग को लेके चलेंगे. क्लिक करने के लिए यहाँ से करना है. ठीक है, जस्ट प्रेस. अब ये आ जाएगा, ये स्टैंड बाय मोड पे है. ठीक है, किसी भी पेशेंट को कनेक्ट करने के लिए हम इसको लॉन्ग प्रेस करेंगे तो वो स्टार्ट होगा. और ये है इसकी मोड सेटिंग्स. अब मोड में क्या है, यहाँ पे ना एक जो इसमें जो मोड होता है, एक तो प्रेशर सपोर्ट होता है, एक वॉल्यूम सपोर्ट होता है. ठीक है, वॉल्यूम और प्रेशर. और इसमें जो आ रहा है ये BC इज वॉल्यूम कंट्रोल. ठीक है, PC इज प्रेशर कंट्रोल. अब इसमें है ACMV. एक मोड होता है CMV जो इसमें नहीं है. ठीक है, क्योंकि वो अभी नहीं दिखता है, वो पहले किसी और वेंटिलेटर में देखो तो मिल सकता है. CMV इज कंट्रोल्ड मैंडेटरी वेंटिलेशन, जिसमें कि पूरा का पूरा जो सिस्टम है मशीन ही करती है, पेशेंट खुद से नहीं करेगा. जैसे हमने पेशेंट को कनेक्ट कर दिया CMV मोड पे जो यहाँ पर नहीं है, तो हमने कनेक्ट किया और हमने जो भी सेटिंग रखी, रेट, FiO2, पीक, टाइडल वॉल्यूम, 4 चीज़ें मस्ट होती हैं. ठीक है, हमने जो भी प्री सेट करके रखा है वही पेशेंट को डिलीवर होगा. और पेशेंट अगर खुद से सांस लेना चाहे, खुद से वो ट्राई करना चाहे तो वो उसको ब्लॉक कर देगा, जिसको अपने इसमें टर्म में बोलते हैं लॉकआउट. वेंटिलेटर लॉकआउट कर देता है तो पेशेंट खुद से एफर्ट नहीं कर पाता, वो उसको बंद कर देगा. तो इससे क्या हार्म होता है, सिर्फ मशीन कर रही है और पेशेंट का एफर्ट को वो ब्लॉक कर रही है, तो पेशेंट के लंग्स डैमेज होने की. ठीक है, ट्रॉमा हो सकता है. तो ये सब चीज़ें इससे कॉम्प्लिकेशन है उसके CMV के. वो बहुत रेयर यूज़ किया जाता है क्योंकि पूरा का पूरा सपोर्ट वेंटिलेटर को अभी यूज़ नहीं कर रहा. तो जो इसमें मोड है, इसमें दिख रहा है वो असिस्ट करता है. ठीक है, इसमें भी क्या करता है, पेशेंट जो भी सेटिंग्स होती है वो सारी प्री सेट करके ही रखते हैं. रेट, FiO2, पीक सब हमने प्री सेट किया. लेकिन जब पेशेंट सांस लेता है, अगर वो खुद से सांस लेना चाहे तो वो उसको लेने देता है कि आप भी जो ले रहे हो एफर्ट वो करो. और हमारा जो रेट है जैसे 14 है, रेट इज 1 मिनट में कितनी बार सांस ले रहे हैं, 14 बार. ठीक है, तो 1 मिनट में 14 बार अगर वो कर रहा है, अगर पेशेंट खुद से ट्राई कर रहा है कि मुझे खुद से एफर्ट करना है, तो उसको भी करने देगा, प्लस ये 14 एडिशनल और करेगा पेशेंट प्लस वेंटिलेटर. तो इसमें क्या होता है, हमने रेट 14 सेट किया था और टाइडल वॉल्यूम सपोज हमने 400 सेट किया, जो नॉर्मली कितना होता है 500 है एक अडल्ट इंडिविजुअल में 500. ठीक है, तो इसमें क्या है, हमने 400 सेट किया है तो 14 टाइम्स अगर उसको चला गया और हमने पेशेंट प्लस वेंटिलेटर दोनों का रेस्पिरेशन उसको गया है, तो वो हाइपर वेंटिलेट कर जाएगा. क्योंकि 14 सेट है प्लस पेशेंट अपना भी कर रहा है, तो वो हाइपर वेंटिलेट करेगा. हाइपर वेंटिलेशन में क्या होता है, जब हम सांस लेते हैं तो हम एयर इनहेल करते हैं, जब हम एक्सपिरेट करते हैं तो हम CO2 बाहर एक्सहेल करते हैं. ठीक है, तो अब हाइपर वेंटिलेट कर रहा है तो वो बार बार CO2 बाहर कर रहा है. दैट मीन्स क्या होगा, पेशेंट के अंदर CO2 कम हो जाएगा और CO2 pH बैलेंस करता है. ठीक है, CO2 एज अ एसिड लेके चलते हैं जो कि pH बैलेंस करता है. अगर CO2 बाहर जा रहा है मतलब एसिड निकल रहा है, अगर निकलेगा तो पेशेंट का एसिड बॉडी में कम हो जाएगा. दैट मीन्स पेशेंट रेस्पिरेटरी, क्योंकि लंग्स के साथ गैस के साथ डील कर रहा है, सो रेस्पिरेटरी और एसिड कम हो गया, दैट मीन्स एल्कोलोसिस में जाएगा. सो रेस्पिरेटरी एल्कोलोसिस के रिस्क होते हैं अगर हम ACMV मोड में लगा के रखते हैं. ठीक है, लेकिन ये मोस्ट कॉमनली यूज होता है ज़्यादा. अगर पेशेंट एकदम अनकॉन्शियस स्टेट में आता है तो यही मोड चलाते हैं CMV. उसके बाद हमारा मोड है SIMV. ये वीनिंग का फर्स्ट स्टेप. जब हम पेशेंट को सोचते हैं कि ठीक है थोड़ा थोड़ा पेशेंट कॉन्शियस हो रहा है, अब चाहते हैं कि एक्सटुबेट करने का ट्राई करें, तो थोड़ा थोड़ा वीनिंग करते हैं ना, सपोर्ट कम करते हैं. ठीक है, सपोर्ट कम करने को वीनिंग बोलते हैं. अब वीनिंग करने के लिए सबसे फर्स्ट जो स्टेप होता है वो SIMV. SIMV इज सिंक्रोनाइज्ड इंटरमिटेंट मैंडेटरी वेंटिलेशन. ठीक है, इसमें क्या होता है कि हम
क्या करते हैं इसमें, वेंटिलेटर क्या करता है, सपोज अगर हम वेंटिलेटर का जितना रेस्पिरेशन है वो पेशेंट को जा रहा है और पेशेंट खुद से एफर्ट भी ले रहा है, तो ये क्या करता है, सपोज हमने 14 सेट किया और पेशेंट ने 4 खुद से ट्राई किया, तो ये 10 डिलीवर करेगा और 4 पेशेंट का कंसिडर करेगा। समझ आया? तो इसका मतलब ये कि ये पेशेंट के एफर्ट को भी सोचता है कि हाँ ठीक है, जितना तुम एफर्ट कर रहे हो तुम उतना करो और जितना तुम नहीं कर रहे हो वो ये देगा। समझ आया? तो ये वीनिंग का फर्स्ट स्टेप है, जो कि हम इसमें क्या करते हैं कि पेशेंट खुद से ट्राई करें, इसलिए ये लगाते हैं। तो वॉल्यूम कंट्रोल, ये सारे सेम मोड है, वॉल्यूम कंट्रोल। बाद में ये प्रेशर कंट्रोल, प्रेशर जो है वो सपोर्ट के लिए देते हैं, प्रेशर सपोर्ट होता है, ठीक है, वो भी वीनिंग में कंसिडर होता है। और इसमें और भी मोड हैं, लेकिन ये ना आ जाते हैं बाईपैप में, जो बाद में बताएंगे, ठीक है, क्योंकि ये ज़्यादा हो जाएगा। तो इसमें एक आता है NIV, ठीक है, नीचे NIV दिख रहा है ना, NIV। एक तो वेंटिलेटर, कुछ वेंटिलेटर होता है जैसे मैक्विड, वो पीछे रखा हुआ मैक्विड, उसमें सेटिंग सबसे पहले जब खोलोगे तो जैसे है ना प्रीवियस डिफॉल्ट सेटिंग, तो उसमें आता है NIV, नॉन NIV या फिर ये इन्वेजिव, नॉन इन्वेजिव, ठीक है। इन्वेजिव मतलब कि जिसमें तुम्हें ट्यूब इंसर्ट करनी है, पेशेंट को कुछ कॉम्प्लिकेटेड कुछ प्रोसीजर करना है और फिर तुम्हें मशीन लगानी है। और नॉन इन्वेजिव मीन्स तुम्हें कुछ ऐसा नहीं करना है, जस्ट तुम्हें मास्क लगाना है। तो ठीक है, NIV इज नॉन इन्वेजिव, जिसमें तुम जस्ट मास्क लगा रहे हो और हम वेंटिलेटर से भी पेशेंट को बाईपैप वगैरह, CPAP वगैरह कनेक्ट कर सकते हैं। और इन्वेजिव मीन्स हम ट्यूब के साथ कनेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये जो मोस्ट कॉमनली यूज होने वाले मोड्स हैं। 2 चीज़ें होती हैं, एक तो O2 और एक तो ये O2 हो गया। पीप क्या, पीप का फुल फॉर्म पता है किसी को क्या होता है? क्या होता है? पॉजिटिव एंड एक्सपिरेटरी प्रेशर। दैट मीन्स कि अगर पेशेंट एक्सहेल कर रहा है तो स्टिल उसकी बॉडी में कुछ प्रेशर रह जाता है, तो वो पीप सेट होता है। जैसे ये 5 to 20 नॉर्मली सेट करते हैं, अगर 20 है तो वो हायर साइड है, 5 है तो लोअर साइड लाइक नॉर्मल। तो अब पेशेंट, जैसे पेशेंट का एल्वेओलाई होता है जो कि एक बैलून लाइक स्ट्रक्चर होता है बॉडी में, उसमें अगर हम एकदम से एयर निकाल देंगे तो बैलून एकदम वो हो जाता है ना, कोलैप्स हो जाता है। तो वो ना हो, कुछ एयर हमें स्टिल रखना है। पेशेंट ने सांस एक्सहेल कर दिया, स्टिल वो बैलून थोड़ा सा वही रहे, ठीक है, इसलिए ये रखते हैं पीप 5 मिनिमम रखते हैं कि पूरा 0 पे नहीं जाना चाहिए, ताकि एल्वेओलाई कोलैप्स नहीं हो। तो ये पीप ये होता है प्रेशर, जो कि एल्वेओलाइज में जाता है प्रेशर। टाइडल वॉल्यूम इज द अमाउंट ऑफ एयर यू आर, वो जो भी हम दे रहे हैं अमाउंट ऑफ एयर, वो चीज़ है। रेट, कितनी बार पेशेंट सांस लेगा, ठीक है। FiO2 इज ऑक्सीजन, तो FiO2 हो गया और टाइडल वॉल्यूम हो गया, ये O2 के साथ डील करते हैं, ऑक्सीजन के साथ। और ये जो दोनों है वो CO2 के साथ, क्योंकि इसमें क्या है कि पेशेंट CO2 निकाल रहा है, तो CO2 कम हो सकता है, बढ़ सकता है, तो इसको मैनेज करने के लिए हम ये 2 चीज़ें करते हैं। O2 को मैनेज करने के लिए हम FiO2 करते हैं। इसमें मुझे एक क्वेश्चन है, आप लोग चाहिए नहीं, तो वेंटिलेटर अगर हम कर रहे हैं तो मिनिमम इतने पे, ज़्यादातर पेशेंट को नहीं रखते हैं, 35, 40 ऐसे पे होता है, क्योंकि तभी वेंटिलेटर की जरूरत है। अगर बहुत कम है तो फिर वो वीनिंग का प्रोसेस है, उसके बाद तो बंद ही कर देते हैं, ठीक है। अच्छा, इसके साथ हम कुछ इसके जो चीज़ें होती हैं जिसके साथ हमें वेंटिलेटर को कनेक्ट करना है, तो वो क्या क्या है। फर्स्ट तो ये चीज़ देख लो, ये जो ट्यूब होगी ये पेशेंट के साथ कनेक्ट नहीं होती है, ठीक है। टेस्ट लंग टेस्ट ट्यूब मीन्स कि ये जस्ट टेस्टिंग के लिए, पेशेंट को कनेक्ट करने के लिए नहीं है। हम पेशेंट को डायरेक्ट कनेक्ट नहीं कर रहे हैं लंग को, तो इसलिए ये आर्टिफिशियल लंग रखा है, टेस्ट लंग, ताकि ये इन्फ्लेट डिफ्लेट हो तो हमें पता चले कि वेंटिलेटर अच्छे से वर्क करना है या नहीं। और ये ट्यूबिंग भी टेस्टिंग के काम आता है, ठीक है। अब जो पेशेंट को कनेक्ट करते हैं वो होता है ये वाला ट्यूब, जिसको हम वेंटिलेटर सर्किट बोलते हैं, ठीक है। ये हो गया HME का फुल फॉर्म हीट एंड मॉइस्चर। सपोज हमने किसी को ऑक्सीजन लगाया है, ठीक है, और ऑक्सीजन में हम ये पानी क्यों भरते हैं ह्यूमिडिफायर में? मॉइस्ट रखने के लिए, है ना। तो सेम ये भी वही वर्क करता है, ताकि पेशेंट का जो म्यूकोजा है वो ड्राई नहीं होना चाहिए। पीडियाट्रिक में तुम लोग काम करता है। ये जो हम यहाँ पर कनेक्ट करते हैं ना, इसके आगे आता है कैथ माउंट, जो कि ये है कैथ माउंट। ये इसलिए है ताकि पेशेंट का अगर हम डायरेक्ट इससे करेंगे तो बहुत टाइट होता है और वो निकल भी सकता है। तो ये जो है मैनेज करता है कि जो एक्सट्यूबेशन ना हो, एक्सीडेंटल एक्सट्यूबेशन, और आराम से ट्यूबिंग फिक्स रहे, ठीक है। HME एक यहाँ लगाते हैं और एक हम लगाते हैं यहाँ पर, जो कि सपोज ये वेंटिलेटर है ना, ये 2 पेशेंट, ये जो एयर जा रही है टूवर्ड्स पेशेंट, ठीक है, लेकिन पेशेंट की तरफ से जो बैक आ रही है, ये 2 ट्यूबिंग इसीलिए होती है क्योंकि ये पेशेंट की तरफ जा रहा है और दूसरा पेशेंट से आ रहा है, ठीक है।
तो हम जो दूसरा लगाते हैं फिल्टर वो यहाँ लगाते हैं, जो आ रहा है वाला। ताकि मशीन को हार्म ना हो, क्योंकि टेशन हो भी हो सकता है ना, तो इसलिए हम मशीन को प्रिवेंट करने के लिए वो लगाते हैं और उसको हम बोलते हैं हेपा फिल्टर, हेपा। ठीक इधर है, हेपा लगाएंगे, इधर HME इधर HME लगाएंगे। ठीक है, और कभी नहीं होता है तो दोनों तरफ हम HME लगा देते हैं ताकि कुछ तो प्रिवेंट हो सके। ठीक है, तो ये होता है अबाउट वेंटिलेटर एंड सो दिस वाज अबाउट वेंटिलेटर। इससे और ज़्यादा अपडेट चाहिए देन यू कैन सब्सक्राइब दिस चैनल और ऑफ कोर्स लाइक एंड कमेंट प्लीज़, जो भी जानना चाहते हैं। सो मोर वीडियोज़ विल बी अपलोडिंग सून। थैंक यू सो मच, हैव अ ग्रेट डे, बाय।